न्यूजीलैंड एक ऐसा देश है जहां लोगों की जनसंख्या से अधिक भेड़ों की जनसंख्या है। यहां पर प्रति आदमी के हिसाब से 6 भेड़ हैं। फैक्ट नंबर 2, फ्रांस की राजधानी पेरिस में जितने व्यक्ति हैं उससे कहीं ज़्यादा संख्या कुत्तों की है। यहां लोगों को मेट्रो में कुत्तों को साथ ले जाने पर कोई रोक नहीं है। फैक्ट नंबर 3, डॉल्फिन मछली 5 से 8 मिनट तक अपनी सांस रोक सकती है। इतना ही नहीं बल्कि मछली एक आंख खुला रखकर भी सो सकती है। फैक्ट नंबर 4, स्विट्जरलैंड में दुनिया में सबसे अधिक चॉकलेट खाई जाती है। यहाँ पर हर व्यक्ति एक साल में 10 किलो के औसत से चॉकलेट खा जाता है। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।